फ्रेंड्स, वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे नए वीडियो देखने के लिए जो प्यारी सी घंटी उसे प्रेस कर दीजिए। हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम आपको बॉलीवुड स्टाइल का टॉप का रिव्यू देने जा रहे हैं जो हमने शॉपक्लूज से बाय किया है। आप मेरा वीडियो एंड तक देखिएगा। इसको हमने वियर करके भी बीच में दिखाया। बहुत ही प्यारा कुर्ती है ये देखिए, फुल आपको दिखाते हैं। आप तो फर्स्ट देख रहे हैं, इस पर फ्लोरल डिजाइन की गई है और ये थ्रेड वर्क एम्ब्रॉयडरी जो कश्मीरी डिजाइन होती है उस टाइप की इस पे डिजाइन की गई है कुर्ती पे। और इस साइड दोनों साइड में ये कुर्ती पे डिजाइन की गई है और इसका जो बाजू है, बाजू पर भी फुल एम्ब्रॉयडरी की गई है। ये इसका जो जिप लगा बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है और ये देखिए कितना खूबसूरत बना दे रहा है कुर्ते को। इस ब्यूटीफुल कुर्ते की प्राइस की बात करते हैं जो हमने शॉपक्लूज से बाय किया है, ओनली 560 रुपीज़ में मिला है। तो फ्रेंड्स, अब हम आपको वियर करके दिखाते हैं। स्टाइल कुर्ती आपको बहुत पसंद आई हो तो कमेंट जरूर लिखिए और मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय।